गाइस न्यूलैंड ट्रैक्टर ने एरो टेस्टिंग में सिस्टम फाड़ दिया। तो राम राम भाई सारे भाइयों ने। तो रोहित भाई से मिलने के लिए राजस्थान से आए थे कुछ भाई, और वे रोहित भाई के लिए लेकर आए थे गिफ्ट, और उस गिफ्ट में निकला था अपना टोचन किंग। तो उनसे मिलने के बाद रोहित भाई अपने बुलडोजर को लेकर चल पड़े खेत में, क्योंकि आज करनी थी एरो टेस्टिंग। और वहां पर आप देख ही सकते हो पहले से एक न्यूलैंड ट्रैक्टर के साथ एरो टेस्टिंग चल रही थी। तो थोड़ी देर बाद रोहित भाई ने अपना बुलडोजर जोड़ दिया हैरो से, और हैरो की आप देख ही सकते हो किस तरह रेल बना दी थी अपने बुलडोजर ने। लेकिन थोड़ी देर बाद बुलडोजर ने अपने प्रेशर पाइप को बाहर फेंक दिया। तो प्रेशर पाइप को जोड़ने के बाद फिर से कर दिया हैरो टेस्टिंग, और अब की बार भी हैरो की रेल बना दी थी बुलडोजर ने। लेकिन गाइस बुलडोजर इतनी पावर लगा रहा था कि फिर से अपने प्रेशर पाइप को बाहर फेंक दिया। तो अब की बार बुलडोजर को हैरो से हटा दिया और फिर से जोड़ दिया न्यूलैंड ट्रैक्टर। तो इस न्यूलैंड ट्रैक्टर ने भी बहुत ही तगड़ा रिस्पॉन्स दिखाया था एरो टेस्टिंग में, और इसने भी हैरो की रेल बना दी थी। तो एरो टेस्टिंग करने के बाद रोहित भाई अपने बुलडोजर को लेकर चल पड़े घर।